बारिश में अधूरी मोहब्बत, बारिश की पहली बूंद जब मेरी खिड़की पर आकर ठहरी तो अचानक तुम्हारी याद आ गई। पता नहीं क्यों हर बारिश तुम्हें मेरे करीब ले आती है, जबकि तुम मुझसे बहुत दूर हो। कभी यही बारिश हमारे मिलने की वजह हुआ करती थी। तुम भीगती हुई मेरे सामने आती थी और मैं तुम्हें देखकर अपनी सारी परेशानियां भूल जाता था। तुम्हारी आंखों में एक अलग सी चमक होती थी, जैसे बारिश के बाद आसमां में निकला हुआ चांद। मुझे आज भी वो शाम याद है जब हम पहली बार बारिश में मिले थे। सड़कें खाली थी, आसमां काला था और चारों तरफ पानी बरस रहा था। मेरे पास छाता था लेकिन तुम्हारे पास नहीं। तुम बारिश से बचने के लिए एक छोटी सी दुकान के नीचे खड़ी थी। मैंने अपना छाता तुम्हारी तरफ बढ़ाते हुए कहा था, अगर चाहो तो मेरे साथ चल सकती हो। तुमने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा था और धीरे से कहा था, अगर रास्ता लंबा हुआ तो। मैंने हंस कर कहा था, तो रास्ता लंबा ही सही। उस दिन हमें नहीं पता था कि वो छोटा सा रास्ता हमारी जिंदगी की सबसे खूबसूरत याद बन जाएगा। धीरे धीरे हमारी बातें बढ़ने लगी। सुबह का पहला संदेश तुम्हारा होता और रात का आखिरी ख्याल भी तुम ही होती। तुम्हारी छोटी छोटी बातें मेरे लिए बहुत मायने रखती थीं। तुम पूछती थीं कि मैंने खाना खाया या नहीं। मैं पूछता था कि तुमने बारिश में भीगकर सर्दी तो नहीं कर ली। मोहब्बत शायद इसी का नाम है, जब किसी की खुशी अपनी खुशी से ज्यादा जरूरी लगने लगे। हमने साथ बहुत सारे सपने देखे थे। एक छोटा सा घर जिसकी खिड़की से बारिश दिखाई दे। कमरे के कोने में किताबें हो, शाम को चाय के 2 कप हो और हम दोनों एक दूसरे से दिन भर की बातें करें। तुम कहती थी कि तुम्हें बारिश बहुत पसंद है और मैं कहता था कि मुझे बारिश से ज्यादा तुम्हारा बारिश में मुस्कुराना पसंद है। लेकिन जिंदगी हमेशा हमारे सपनों के मुताबिक नहीं चलती। एक दिन तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैं कुछ पल चुप रहा। दिल चाहता था कि तुम्हें रोक लूं। तुम्हारा हाथ पकड़कर कहूं कि कहीं मत जाना। लेकिन मेरे पास तुम्हें रोकने के लिए कोई अधिकार नहीं था। तुमने कहा था
अगर हालात हमारे साथ होते तो मैं तुम्हें कभी छोड़कर नहीं जाती। मैंने मुस्कुरा कर कहा था, मैं तुम्हें दोष नहीं दूंगा, लेकिन उस मुस्कान के पीछे मेरा पूरा दिल टूट चुका था। तुम्हारी शादी की तारीख तय हो गई, उस दिन बारिश हो रही थी। शायद आसमां भी जानता था कि मेरा अपना कोई मुझसे दूर होने वाला है। शादी से एक रात पहले तुम्हारा आखिरी संदेश आया था, मुझे भूल जाना। मैंने बहुत देर तक उस संदेश को देखा, उंगलियां कई बार फोन पर गई, लेकिन जवाब नहीं लिख पाया। आखिर मैंने सिर्फ इतना लिखा, तुम्हें भूलना मेरे बस में नहीं। उसके बाद तुम्हारा कोई संदेश नहीं आया। समय गुजरता गया, लोग कहते रहे कि वक्त हर दर्द को कम कर देता है, लेकिन कुछ दर्द वक्त के साथ कम नहीं होते। बस इंसान उन्हें छुपाना सीख जाता है। मैंने भी जीना सीख लिया, काम ने खुद को व्यस्त रखा, दोस्तों के साथ हंसा, लोगों के सामने खुश रहने की कोशिश की। लेकिन जब रात गहरी होती और बारिश खिड़की से टकराती, तो मेरी सारी मजबूती टूट जाती। मैं आज भी उसी जगह बैठकर तुम्हें याद करता हूँ, जहाँ हम पहली बार मिले थे। कभी कभी सोचता हूँ, अगर उस दिन मैंने तुम्हें चाहता न तेरा होता तो क्या होता। शायद हमारी कहानी शुरू भी नहीं। बारिश में अधूरी मोहब्बत, बारिश की पहली बूंद जब मेरी खिड़की पर आकर ठहरी, तो अचानक तुम्हारी याद आ गई। पता नहीं क्यों हर बारिश तुम्हें मेरे करीब ले आती है, जबकि तुम मुझसे बहुत दूर हो। कभी यही बारिश हमारे मिलने की वजह हुआ करती थी। तुम भीगती हुई मेरे सामने आती थी, और मैं तुम्हें देखकर अपनी सारी परेशानियां भूल जाता था। तुम्हारी आंखों में एक अलग सी चमक होती थी, जैसे बारिश के बाद आसमां में निकला हुआ चांद। मुझे आज भी वो शाम याद है, जब हम पहली बार बारिश में मिले थे। सड़कें खाली थी, आसमां काला था, और चारों तरफ पानी बरस रहा था। मेरे पास छाता था, लेकिन तुम्हारे पास नहीं। तुम बारिश से बचने के लिए एक छोटी सी दुकान के नीचे खड़ी थी। मैंने अपना छाता तुम्हारी तरफ बढ़ाते हुए कहा था, अगर चाहो तो मेरे साथ चल सकती हो। तुमने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा था और धीरे से कहा था, अगर रास्ता लंबा हुआ तो। मैंने हंस कर कहा था, तो रास्ता लंबा ही सही। उस दिन हमें नहीं पता
समझता था कि वो छोटा सा रास्ता हमारी जिंदगी की सबसे खूबसूरत याद बन जाएगा। धीरे धीरे हमारी बातें बढ़ने लगी। सुबह का पहला संदेश तुम्हारा होता और रात का आखिरी ख्याल भी तुम ही होती। तुम्हारी छोटी छोटी बातें मेरे लिए बहुत मायने रखती थीं। तुम पूछती थीं कि मैंने खाना खाया या नहीं। मैं पूछता था कि तुमने बारिश में भीग कर सर्दी तो नहीं कर ली। मोहब्बत शायद इसी का नाम है, जब किसी की खुशी अपनी खुशी से ज्यादा जरूरी लगने लगे। हमने साथ बहुत सारे सपने देखे थे। एक छोटा सा घर जिसकी खिड़की से बारिश दिखाई दे, कमरे के कोने में किताबें हों, शाम को चाय के 2 कप हों और हम दोनों एक दूसरे से दिन भर की बातें करें। तुम कहती थी कि तुम्हें बारिश बहुत पसंद है और मैं कहता था कि मुझे बारिश से ज्यादा तुम्हारा बारिश में मुस्कुराना पसंद है। लेकिन जिंदगी हमेशा हमारे सपनों के मुताबिक नहीं चलती। एक दिन तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैं कुछ पल चुप रहा। दिल चाहता था कि तुम्हें रोक लूं, तुम्हारा हाथ पकड़कर कहूं कि कहीं मत जाना। लेकिन मेरे पास तुम्हें रोकने के लिए कोई अधिकार नहीं था। तुमने कहा था अगर हालात हमारे साथ होते तो मैं तुम्हें कभी छोड़कर नहीं जाती। मैंने मुस्कुरा कर कहा था मैं तुम्हें दोष नहीं दूंगा। लेकिन उस मुस्कान के पीछे मेरा पूरा दिल टूट चुका था। तुम्हारी शादी की तारीख तय हो गई। उस दिन बारिश हो रही थी। शायद आसमां भी जानता था कि मेरा अपना कोई मुझसे दूर होने वाला है। शादी से एक रात पहले तुम्हारा आखिरी संदेश आया था। मुझे भूल जाना। मैंने बहुत देर तक उस संदेश को देखा। उंगलियां कई बार फोन पर गई, लेकिन जवाब नहीं लिख पाया। आखिर मैंने सिर्फ इतना लिखा, तुम्हें भूलना मेरे बस में नहीं। उसके बाद तुम्हारा कोई संदेश नहीं आया। समय गुजरता गया। लोग कहते रहे कि वक्त हर दर्द को कम कर देता है। लेकिन कुछ दर्द वक्त के साथ कम नहीं होते। बस इंसान उन्हें छुपाना सीख जाता है। मैंने भी जीना सीख लिया। काम ने खुद को व्यस्त रखा। दोस्तों के साथ हंसा, लोगों के सामने खुश रहने की कोशिश की। लेकिन जब रात गहरी होती और बारिश खिड़की से टकराती, तो मेरी सारी मजबूती टूट जाती। मैं आज भी उसी जगह बैठकर तुम्हें याद करता हूँ जहाँ हम पहली बार मिले थे। कभी कभी सोचता हूँ अगर उस दिन मैंने तुम्हें चाहता न दिया होता तो क्या होता। शायद हमारी कहानी शुरू
बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश की पहली बूंद जब मेरी खिड़की पर आकर ठहरी तो अचानक तुम्हारी याद आ गई। पता नहीं क्यों हर बारिश तुम्हें मेरे करीब ले आती है, जबकि तुम मुझसे बहुत दूर हो। कभी यही बारिश हमारे मिलने की वजह हुआ करती थी। तुम भीगती हुई मेरे सामने आती थी और मैं तुम्हें देखकर अपनी सारी परेशानियां भूल जाता था। तुम्हारी आंखों में एक अलग सी चमक होती थी, जैसे बारिश के बाद आसमान में निकला हुआ चांद। मुझे आज भी वो शाम याद है जब हम पहली बार बारिश में मिले थे। सड़कें खाली थी, आसमां काला था और चारों तरफ पानी बरस रहा था। मेरे पास छाता था लेकिन तुम्हारे पास नहीं। तुम बारिश से बचने के लिए एक छोटी सी दुकान के नीचे खड़ी थी। मैंने अपना छाता तुम्हारी तरफ बढ़ाते हुए कहा था, अगर चाहो तो मेरे साथ चल सकती हो। तुमने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा था और धीरे से कहा था, अगर रास्ता लंबा हुआ तो। मैंने हंस कर कहा था, तो रास्ता लंबा ही सही। उस दिन हमें नहीं पता था कि वो छोटा सा रास्ता हमारी जिंदगी की सबसे खूबसूरत याद बन जाएगा। धीरे धीरे हमारी बातें बढ़ने लगी। सुबह का पहला संदेश तुम्हारा होता और रात का आखिरी ख्याल भी तुम ही होती। तुम्हारी छोटी छोटी बातें मेरे लिए बहुत मायने रखती थीं। तुम पूछती थीं कि मैंने खाना खाया या नहीं। मैं पूछता था कि तुमने बारिश में भीगकर सर्दी तो नहीं कर ली। मोहब्बत शायद इसी का नाम है, जब किसी की खुशी अपनी खुशी से ज्यादा जरूरी लगने लगे। हमने साथ बहुत सारे सपने देखे थे। एक छोटा सा घर जिसकी खिड़की से बारिश दिखाई दे। कमरे के कोने में किताबें हों, शाम को चाय के 2 कप हों और हम दोनों एक दूसरे से दिन भर की बातें करें। तुम कहती थी कि तुम्हें बारिश बहुत पसंद है और मैं कहता था कि मुझे बारिश से ज्यादा तुम्हारा बारिश में मुस्कुराना पसंद है। लेकिन जिंदगी हमेशा हमारे सपनों के मुताबिक नहीं चलती। एक दिन तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैं कुछ पल चुप रहा। दिल चाहता था कि तुम्हें रोक लूं, तुम्हारा हाथ पकड़कर कहूं कि कहीं मत जाना। लेकिन मेरे पास तुम्हें रोकने के लिए कोई अधिकार नहीं था। तुमने कहा था
अगर हालात हमारे साथ होते तो मैं तुम्हें कभी छोड़कर नहीं जाती। मैंने मुस्कुरा कर कहा था, मैं तुम्हें दोष नहीं दूंगा, लेकिन उस मुस्कान के पीछे मेरा पूरा दिल टूट चुका था। तुम्हारी शादी की तारीख तय हो गई, उस दिन बारिश हो रही थी। शायद आसमां भी जानता था कि मेरा अपना कोई मुझसे दूर होने वाला है। शादी से एक रात पहले तुम्हारा आखिरी संदेश आया था, मुझे भूल जाना। मैंने बहुत देर तक उस संदेश को देखा, उंगलियां कई बार फोन पर करी, लेकिन जवाब नहीं लिख पाया। आखिर मैंने सिर्फ इतना लिखा, तुम्हें भूलना मेरे बस में नहीं। उसके बाद तुम्हारा कोई संदेश नहीं आया। समय गुजरता गया, लोग कहते रहे कि वक्त हर दर्द को कम कर देता है, लेकिन कुछ दर्द वक्त के साथ कम नहीं होते। बस इंसान उन्हें छुपाना सीख जाता है। मैंने भी जीना सीख लिया, काम ने खुद को व्यस्त रखा, दोस्तों के साथ हंसा, लोगों के सामने खुश रहने की कोशिश की। लेकिन जब रात गहरी होती और बारिश खिड़की से टकराती, तो मेरी सारी मजबूती टूट जाती। मैं आज भी उसी जगह बैठकर तुम्हें याद करता हूँ, जहाँ हम पहली बार मिले थे। कभी कभी सोचता हूँ, अगर उस दिन मैंने तुम्हें चाहता न तेरा होता तो क्या होता। शायद हमारी कहानी शुरू भी नहीं। बारिश में अधूरी मोहब्बत, बारिश की पहली बूंद जब मेरी खिड़की पर आकर ठहरी, तो अचानक तुम्हारी याद आ गई। पता नहीं क्यों हर बारिश तुम्हें मेरे करीब ले आती है, जबकि तुम मुझसे बहुत दूर हो। कभी यही बारिश हमारे मिलने की वजह हुआ करती थी। तुम भीगती हुई मेरे सामने आती थी और मैं तुम्हें देखकर अपनी सारी परेशानियां भूल जाता था। तुम्हारी आंखों में एक अलग सी चमक होती थी, जैसे बारिश के बाद आसमां में निकला हुआ चांद। मुझे आज भी वो शाम याद है, जब हम पहली बार बारिश में मिले थे। सड़कें खाली थी, आसमां काला था और चारों तरफ पानी बरस रहा था। मेरे पास छाता था, लेकिन तुम्हारे पास नहीं। तुम बारिश से बचने के लिए एक छोटी सी दुकान के नीचे खड़ी थी। मैंने अपना छाता तुम्हारी तरफ बढ़ाते हुए कहा था, अगर चाहो तो मेरे साथ चल सकती हो। तुमने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा था और धीरे से कहा था, अगर रास्ता लंबा हुआ तो। मैंने हंस कर कहा था, तो रास्ता लंबा ही सही। उस दिन हमें नहीं पता
पूछता था कि वो छोटा सा रास्ता हमारी जिंदगी की सबसे खूबसूरत याद बन जाएगा। धीरे धीरे हमारी बातें बढ़ने लगी, सुबह का पहला संदेश तुम्हारा होता और रात का आखिरी ख्याल भी तुम ही होती। तुम्हारी छोटी छोटी बातें मेरे लिए बहुत मायने रखती थीं। तुम पूछती थीं कि मैंने खाना खाया या नहीं। मैं पूछता था कि तुमने बारिश में भीग कर सर्दी तो नहीं कर ली। मोहब्बत शायद इसी का नाम है, जब किसी की खुशी अपनी खुशी से ज्यादा जरूरी लगने लगे। हमने साथ बहुत सारे सपने देखे थे। एक छोटा सा घर जिसकी खिड़की से बारिश दिखाई दे, कमरे के कोने में किताबें हों, शाम को चाय के 2 कप हों और हम दोनों एक दूसरे से दिन भर की बातें करें। तुम कहती थी कि तुम्हें बारिश बहुत पसंद है और मैं कहता था कि मुझे बारिश से ज्यादा तुम्हारा बारिश में मुस्कुराना पसंद है। लेकिन जिंदगी हमेशा हमारे सपनों के मुताबिक नहीं चलती। एक दिन तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैं कुछ पल चुप रहा, दिल चाहता था कि तुम्हें रोक लूं, तुम्हारा हाथ पकड़कर कहूं कि कहीं मत जाना। लेकिन मेरे पास तुम्हें रोकने के लिए कोई अधिकार नहीं था। तुमने कहा था अगर हालात हमारे साथ होते तो मैं तुम्हें कभी छोड़कर नहीं जाती। मैंने मुस्कुरा कर कहा था मैं तुम्हें दोष नहीं दूंगा। लेकिन उस मुस्कान के पीछे मेरा पूरा दिल टूट चुका था। तुम्हारी शादी की तारीख तय हो गई। उस दिन बारिश हो रही थी। शायद आसमां भी जानता था कि मेरा अपना कोई मुझसे दूर होने वाला है। शादी से एक रात पहले तुम्हारा आखिरी संदेश आया था। मुझे भूल जाना। मैंने बहुत देर तक उस संदेश को देखा। उंगलियां कई बार फोन पर करी, लेकिन जवाब नहीं लिख पाया। आखिर मैंने सिर्फ इतना लिखा, तुम्हें भूलना मेरे बस में नहीं। उसके बाद तुम्हारा कोई संदेश नहीं आया। समय गुजरता गया। लोग कहते रहे कि वक्त हर दर्द को कम कर देता है। लेकिन कुछ दर्द वक्त के साथ कम नहीं होते। बस इंसान उन्हें छुपाना सीख जाता है। मैंने भी जीना सीख लिया। काम ने खुद को व्यस्त रखा। दोस्तों के साथ हंसा, लोगों के सामने खुश रहने की कोशिश की। लेकिन जब रात गहरी होती और बारिश खिड़की से टकराती, तो मेरी सारी मजबूती टूट जाती। मैं आज भी उसी जगह बैठकर तुम्हें याद करता हूँ जहाँ हम पहली बार मिले थे। कभी कभी सोचता हूँ अगर उस दिन मैंने तुम्हें चाहता न दिया होगा तो क्या होता। शायद हमारी कहानी शुरू
बारिश में अधूरी मोहब्बत। बारिश की पहली बूंद जब मेरी खिड़की पर आकर ठहरी तो अचानक तुम्हारी याद आ गई। पता नहीं क्यों हर बारिश तुम्हें मेरे करीब ले आती है, जबकि तुम मुझसे बहुत दूर हो। कभी यही बारिश हमारे मिलने की वजह हुआ करती थी। तुम भीगती हुई मेरे सामने आती थी और मैं तुम्हें देखकर अपनी सारी परेशानियां भूल जाता था। तुम्हारी आंखों में एक अलग सी चमक होती थी, जैसे बारिश के बाद आसमां में निकला हुआ चांद। मुझे आज भी वो शाम याद है जब हम पहली बार बारिश में मिले थे। सड़कें खाली थी, आसमां काला था और चारों तरफ पानी बरस रहा था। मेरे पास छाता था लेकिन तुम्हारे पास नहीं। तुम बारिश से बचने के लिए एक छोटी सी दुकान के नीचे खड़ी थी। मैंने अपना छाता तुम्हारी तरफ बढ़ाते हुए कहा था, अगर चाहो तो मेरे साथ चल सकती हो। तुमने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा था और धीरे से कहा था, अगर रास्ता लंबा हुआ तो। मैंने हंसकर कहा था, तो रास्ता लंबा ही सही। उस दिन हमें नहीं पता था कि वो छोटा सा रास्ता हमारी जिंदगी की सबसे खूबसूरत याद बन जाएगा। धीरे धीरे हमारी बातें बढ़ने लगी। सुबह का पहला संदेश तुम्हारा होता और रात का आखिरी ख्याल भी तुम ही होती। तुम्हारी छोटी छोटी बातें मेरे लिए बहुत मायने रखती थीं। तुम पूछती थीं कि मैंने खाना खाया या नहीं। मैं पूछता था कि तुमने बारिश में भीगकर सर्दी तो नहीं कर ली। मोहब्बत शायद इसी का नाम है, जब किसी की खुशी अपनी खुशी से ज्यादा जरूरी लगने लगे। हमने साथ बहुत सारे सपने देखे थे। एक छोटा सा घर जिसकी खिड़की से बारिश दिखाई दे। कमरे के कोने में किताबें हों, शाम को चाय के 2 कप हों और हम दोनों एक दूसरे से दिन भर की बातें करें। तुम कहती थी कि तुम्हें बारिश बहुत पसंद है और मैं कहता था कि मुझे बारिश से ज्यादा तुम्हारा बारिश में मुस्कुराना पसंद है। लेकिन जिंदगी हमेशा हमारे सपनों के मुताबिक नहीं चलती। एक दिन तुम्हारे घर में तुम्हारी शादी की बात चलने लगी। तुमने मुझे बताया तो तुम्हारी आवाज कांप रही थी। मैं कुछ पल चुप रहा। दिल चाहता था कि तुम्हें रोक लूं, तुम्हारा हाथ पकड़कर कहूं कि कहीं मत जाना। लेकिन मेरे पास तुम्हें रोकने के लिए कोई अधिकार नहीं था। तुमने कहा था
अगर हालात हमारे साथ होते तो मैं तुम्हें कभी छोड़कर नहीं जाती। मैंने मुस्कुरा कर कहा था मैं तुम्हें दोष नहीं दूंगा, लेकिन उस मुस्कान के पीछे मेरा पूरा दिल टूट चुका था। तुम्हारी शादी की तारीख तय हो गई, उस दिन बारिश हो रही थी। शायद आसमां भी जानता था कि मेरा अपना कोई मुझसे दूर होने वाला है। शादी से एक रात पहले तुम्हारा आखिरी संदेश आया था, मुझे भूल जाना। मैंने बहुत देर तक उस संदेश को देखा, उंगलियां कई बार फोन पर गई, लेकिन जवाब नहीं लिख पाया। आखिर मैंने सिर्फ इतना लिखा, तुम्हें भूलना मेरे बस में नहीं। उसके बाद तुम्हारा कोई संदेश नहीं आया। समय गुजरता गया, लोग कहते रहे कि वक्त हर दर्द को कम कर देता है, लेकिन कुछ दर्द वक्त के साथ कम नहीं होते। बस इंसान उन्हें छुपाना सीख जाता है। मैंने भी जीना सीख लिया, काम ने खुद को व्यस्त रखा, दोस्तों के साथ हंसा, लोगों के सामने खुश रहने की कोशिश की। लेकिन जब रात गहरी होती और बारिश खिड़की से टकराती, तो मेरी सारी मजबूती टूट जाती। मैं आज भी उसी जगह बैठकर तुम्हें याद करता हूँ जहाँ हम पहली बार मिले थे। कभी कभी सोचता हूँ, अगर उस दिन मैंने तुम्हें चाहता न दिया होगा तो क्या होता। शायद हमारी कहानी शुरू भी नहीं। बारिश में अधूरी मोहब्बत, बारिश की पहली बूंद जब मेरी खिड़की पर आकर ठहरी, तो अचानक तुम्हारी याद आ गई। पता नहीं क्यों हर बारिश तुम्हें मेरे करीब ले आती है, जबकि तुम मुझसे बहुत दूर हो। कभी यही बारिश हमारे मिलने की वजह हुआ करती थी। तुम भीगती हुई मेरे सामने आती थी और मैं तुम्हें देखकर अपनी सारी परेशानियां भूल जाता था। तुम्हारी आंखों में एक अलग सी चमक होती थी, जैसे बारिश के बाद आसमां में निकला हुआ चांद। मुझे आज भी वो शाम याद है, जब हम पहली बार बारिश में मिले थे। सड़कें खाली थी, आसमां काला था और चारों तरफ पानी बरस रहा था। मेरे पास छाता था लेकिन तुम्हारे पास नहीं। तुम बारिश से बचने के लिए एक छोटी सी दुकान के नीचे खड़ी थी। मैंने अपना छाता तुम्हारी तरफ बढ़ाते हुए कहा था, अगर चाहो तो मेरे साथ चल सकती हो। तुमने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा था और धीरे से कहा था, अगर रास्ता लंबा हुआ तो। मैंने हंस कर कहा था, तो रास्ता लंबा ही सही। उस दिन हमें नहीं
पता था कि वो छोटा सा रास्ता हमारी जिंदगी की सबसे खूबसूरत याद बन जाएगा। धीरे धीरे हमारी बातें बढ़ने लगी, सुबह का पहला संदेश तुम्हारा होता और रात का आखिरी ख्याल भी तुम ही होती। तुम्हारी छोटी छोटी बातें मेरे लिए बहुत मायने रखती थीं। तुम पूछती थीं कि मैंने खाना खाया या नहीं। मैं पूछता था कि तुमने बारिश में भीग कर सर्दी तो नहीं कर ली। मोहब्बत शायद इसी का नाम है, जब किसी की खुशी अपनी खुशी से ज्यादा जरूरी लगने लगे। हमने साथ बहुत सारे सपने देखे थे। एक छोटा सा घर जिसकी खिड़की से बारिश दिखाई दे,